L240 CPU का लिक्विड कूल है। दूसरा इसमें हमने लगवाई है DDR5 की 16 GB रैम कर्सर की। एक्सटर्नल स्टोरेज के लिए लगवाया इसमें 1 TB हार्ड डिस्क साटा टॉप। बेहतर परफॉर्मेंस के लिए इसमें गीगाबाइट का मदरबोर्ड लगवाया है हमने। इंटेल का i7 प्रोसेसर 13 जनरेशन। SSD 500 GB कर्सर की। SMPS हमने लगवाया है इसमें PM750D।